अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं अमान शेख और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जी हाँ दोस्तों, कैसे हैं आप? सब मज़े में, उम्मीद करता हूँ खैर कैसे होंगे। जी दोस्तों, तो जैसे कि मैंने पहले भी वीडियो बनाया था काम के हिसाब से, और आज का भी वीडियो है ये उसी हिसाब से है, क्योंकि हमने चुनाई अपनी ये पूरी कर दी है। आज का दिन थोड़ा थोड़ा चुनाई रहती है, तो उसमें जो है ना आज क्रेन मशीन भी आई हुई है, तो उनकी साइडों में ये जो है इनकी वो करवा रहे हैं, चुनाई करवा रहे हैं। वो मशीन सामने खड़ी हुई है उधर, क्रेन मशीन। तो ये साइडों में जो कर रही है भराई, क्योंकि साइड इनकी खाली थे तो चुनाई इनकी अंदर थी। तो ये देखेंगे लेबर पूरी लगी हुई है हमारे काम में, काम कर रहे हैं। अभी काम स्टार्ट किया है। आज थोड़ा लेट हो गए हैं क्योंकि थोड़ा आगे पीछे हो गए थे, वो मजदूर मिस्त्री थोड़े पीछे हो गए थे, क्योंकि ये मशीन भी आ गई थी। तो इसमें इस हिसाब से यहाँ दोस्तों ये बिल्कुल प्यारी वीडियो है, आप पूरी देखना, इंशाल्लाह मज़ा आ जाएगा आपको इस वीडियो में। मसाला दे, माल आ गया। क्या नुकसान करेंगे लोग? मां खबर हुई यो ईअं ई कंदो हुयो, चापड़ के चक अड़ा सा न चङी तरह ते ॿाहिरि पकड़े साईं। पोखरी घणी 13 इंच रही पंहिंजी न बम थे हुई 13 इंच का थे सिद्धो कराए थी ताईं 11 इंच पोखरी खणो के किलो रहे। अरे हेड तरफ चलता है, हेड तरफ परे भाई परे। इतने से ना लगा है। मशीन स्टार्ट करो। हवा पर